Good morning, my dear student. Today we are going to start your class 12th history, theme 10, chapter Colonialism and the Countryside, exploring official archive. My dear student, in this topic, we are going to read about the time period when Britishers, they established them in India as a imperial ruler. That was the time when they start trial and error model in the every and each section. They wanted to know about that, how they control the whole Indian continent. I mean to say that their administration, how they earn the huge amount of income by trade, by revenue collection, by possession of land, by exploitation of resources. These all were the good source to earn income. ये वो सब स्रोत थे जिसके आधार पे उन्होंने अपने को अधिक प्रॉस्परस बनाना था. We should never forget that. That was the time when they established himself in Bengal, Bihar, Odisha, especially Bengal. What happened? How they established him as an imperial ruler? That is the very important things which you have to know. My dear, I want to tell you, I want to remind you that reminding you that what happened in the Battle of Plassey, what happened Battle of Buxar, Treaty Allahabad Treaty. After Allahabad Treaty, it is very clear scenario that Britishers, they controlled neither only whole trade but also revenue collection in Bengal, Bihar, Odisha. I mean to say that the northern part of India, whole northern part of India, even they established themselves in Karnataka also, 1748 to 1763, that was the time when they proved himself as an imperial ruler. They established himself as a powerful एम्पायर. आपने जूनियर क्लास में पढ़ा होगा कि भारत पे आक्रमण करने वाले उन देशों के नाम, पुर्तगाली, डच, डेन, फ्रांसीसी और फिर अंग्रेज, और फाइनली अंग्रेजों ने अपने को मजबूती से भारत में एस्टेब्लिश किया रखा. ये इंपीरियल रूलर्स की क्वालिटी थी ब्रिटिशर्स की. उन्होंने भारत को उन वीक सेक्शन को पहचाना जहां से वो अपने को मजबूती से रख सकते थे. थीम 10 गिव्स अस मेनी मोर इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दीज ऑल पॉइंट्स विच आई डिस्कस हियर. जो मैंने बात किया आपसे उन सभी चीजों पर बात करेगा, रेवेन्यू कलेक्शन पे बात करेगा. साथ ही साथ आप जमींदार्स और जमींदार्स की जो कंडीशंस थी उनके बारे में भी देखेंगे. कॉलोनियलिज्म, उपनिवेश, उपनिवेशवाद एंड द कंट्री साइड्स और ग्राम, गांव किस तरीके से ऑफिशियल अर्काइव में
इन चीजों को रखा गया। ये सारी चीजें आपको यहां दिखाई देंगी। लेट्स स्टार्ट विथ चैप्टर। इवन बिफोर स्टार्ट आई वॉन्ट टू रिमाइंड यू दैट वी हैव कंप्लीटेड ऑलरेडी ऑल द चैप्टर ऑफ आर क्लास 12th सिलेबस। अगेन वी आर वॉट एज ए रिविजन we try to make this video revision ke roop mein hum prayas kar rahe hain ki isko ek baar fir se aapko acche se samjhaye। In this chapter you will see that the colonial ruler meant to those who lived in the countrysides, you will meet the jamindars of Bengal, travel to the Rajmahal hills where the Paharias and the Santhals lived, and then move over to the Deccans. You will look at the way the English East India Company EIC established its Raj in the countrysides, implemented its revenue policies. What these policies meant of the different section of the people and how they changed the everybody lives. The revenue, that is a very important earning source for the Britishers. Revenue directly affected the every and each section of the society, neither in colonial era, it also in modern. My dear, we will read that how East India Company established its Raj in the countryside and how they implemented the revenue policies in the countrysides. What do you mean by Rayatwari, Mahalwari and Jamindari? Jamindari system is explained. Rayatwari system is explained, but unfortunately Malwari system is not explained in this book. But I will discuss about Malwari system also, how they introduced the law introduced by the state have consequences for the people. They determine to an extent who grow richer and who poorer, who acquires new land and who lost the land they have lived on, where peasants go when they need money. As you will see, however, people were not only subject to the working of the law, they also resisted the law by acting according to what they believed to be just. In doing so, people defined the way in which law operated, thereby modifying their consequences. You will also come to know about the sources that tells us about these stories and the problems historians face in interpreting them. You will read about the revenue records and the surveys, generals and accounts left by surveyors and the travelers, the reports produced by the inquiry commissions. My dear, what we collect information during colonialism era, that was based on the sources. That is the backbone of history. Source gives us the factual knowledge, the truth, what happened during that time. The historian analyzes all these points properly with the help of diaries, foreign travelers' account, generals, reeds, revenue records, and these type of other articles which was wrote
are published. These are the factors which gives us very precious information. These are the source which inform us the actual condition of the countryside people and how they were exploited by Britishers. Indirectly, Britishers admired them with the help of these type of records, these type of accounts. They started to wrote them, to admire their culture. But finally, after the independence, when historian analysis these all, they collected the fact. What is the truth? How they exploited our people? How they were treated us? That is the very important thing. We should never forget that the all points, all facts, all information which is present here in your book, which gives us the clear scenario, clear picture of the colonial era. How the British East India Company established himself, how they regulate their laws, these are points. And how revenue affected the Indian people's life, either they were Jamidar or peasants or Rayat or normal farmer. Okay, let us come and try to understand the chapter. The chapter, the first topic is the Bengal and the Jamindars. We are going to read the topic Bengal and the Jamindars. Bengal and Jamindars. After Battle of Buxar, it was very clear that the Britishers, now their aim was changed. They were not only traders, but also they established themselves as a imperial rulers. On the basis of trial and error model, they appointed their own deputy in Bengal, Bihar and Odisha. Deputy Nawabs, Nawab Raja Khan, Sitab Rai, they were deputy rulers in Bengal, Bihar, Odisha that was controlled. They established in 1784 the Jamidari system. Before I start this topic, I would like to tell you about the Jamidari system. What was the Jamidari system? 1793, that was the time when Cornwallis was Director General of, or Cornwallis of Governor General of East India Company. He implemented rule, Jamindari system. Or we have to go back. Jamindari system, there are change in Cornwallis period. But before Jamindari system, Lord Warren Hastings period, that was established. In the Jamindari system, it was clearly mentioned that some rules. First rule is that the all revenue that would be collected by Jamindars. Revenue would be collected by Jamindars. Jamindaron ke dwara revenue collect karaya jayega. Second point is that whole revenue which was collected by Jamindar divided into two parts. The major part that has in the hand of Britishers, 10 by 11, the ratio that was 10 by 11 or 1 by 10, both ratio is given in the book. 10 by 11, it means the whole revenue
देयर 1/10 पार्ट दैट वॉज इन हैंड ऑफ जमींदार, एंड कहता है कि पूरे रेवेन्यू का एक बड़ा हिस्सा 90% हिस्सा अंग्रेजों के पास और 10% हिस्सा जमींदारों के पास। यहां पे जमींदारों को एक बड़ा फायदा ये था कि वो जमींदारी वसूल कर रहे थे। ब्रिटिशर्स को ये लगा कि हमें बिना किसी झगड़े के रेवेन्यू अगर मिल जाए तो हमें इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, इसलिए उन्होंने इस जमींदारी सिस्टम को प्रमोट किया, क्योंकि रेवेन्यू कलेक्शन का काम जमींदार का था, उसके लिए सारी व्यवस्था जमींदार को करनी थी। जमींदार सारा कलेक्शन करके 1/10 हिस्सा अपने पास रख के बाकी सभी रेवेन्यूज ब्रिटिश खजाने में जमा करा देता था। लेकिन इसमें कई सारे लूज पॉइंट थे। जैसे अगर आप देखें कौन कौन से पॉइंट क्या क्या, तो वो आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं पॉइंट्स। जमींदारी सिस्टम में जमींदारों को बड़ा हिस्सा, अंग्रेजों ने जमींदारों के लिए सनसेट ला लगाया। सनसेट ला के अकॉर्डिंग यदि नियत तिथि को, नियत डेट को, फिक्स डेट को यदि रेवेन्यू नहीं जमा की गई तो उनकी जमींदारी आक्षण कर दी जाती थी, नीलाम कर दी जाती थी। अब तीसरा पॉइंट था कि जमींदारी यदि महिलाओं के नाम पे है, विमेंस के नाम पे है, तो उसे आक्षण आसानी से नहीं की जा सकती थी, उसे आक्षण नहीं की जाती थी ज्यादातर। ये उसके वीक सेक्शंस थे, वीक पॉइंट्स थे। जब हम एन आक्षण इन वर्तमान देखेंगे तो हम इन पॉइंट्स को विशेष तौर से देखेंगे कि किस तरीके से इन लोगों ने पूरी चीजों को बदला। एज यू नो द कॉलोनियल रूल वॉज द फर्स्ट इस्टेब्लिश्ड इन द बंगाल। इट इज हियर दैट द अर्लियर अटेम्प्ट्स वर मेड टू रिकॉर्ड या रीऑर्डर, मेड टू रीऑर्डर रूरल सोसाइटी एंड इस्टेब्लिश अ न्यू रेजीम ऑफ लैंड राइट एंड न्यू रेवेन्यू सिस्टम। लेट अस सी व्हाट हैपेंड इन बंगाल इन द अर्लियर ईयर ऑफ द कंपनी स्टडी इंडिया कंपनी रूल। कहता है जैसा आप जानते हैं कि उपनिवेश कॉलोनियल रूल पहली बार बंगाल में स्थापित की गई और बंगाल में स्थापित होने के बाद वहां समाज के नियम, वहां पे शासन के नियम को रीऑर्डर किया गया, एक नए तरीके की शासन व्यवस्था स्थापित की जमीन पे भी और एडमिनिस्ट्रेशन में भी। आइए देखते हैं कि शुरुआत में किस तरीके से बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, कंपनी शासन को किस तरह की दिक्कतें आईं, क्या क्या लूज पॉइंट्स थे। 1.1 पॉइंट इज एन ऑक्शन इन वर्धमान। एन ऑक्शन इन वर्धमान, वर्धमान में एक नीलामी की बात, वर्धमान में एक नीलामी हुई उसकी कहानी बताएगा। राजा लिटरली किंग वॉज ए टर्म दैट वॉज ऑफन यूज टू डेजिग्नेट द पावरफुल जमींदार। जो पावरफुल जमींदार होते थे उन्हें इस काल में, इस समय में राजा कहा जाता था। ये वही जमींदार हैं जिनको जमींदारी व्यवस्था के अंतर्गत रखा गया था, जिनके पास 1,000 से 5,000 तक गांव होते थे, जिनकी जमींदारी ये वसूला करते थे, ये वही जमींदार है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है इसमें, कहता किस तरीके से शासन चला, क्या प्रॉब्लम फेस किए,
देखते हैं एन ऑक्शन इन वर्धमान में। इन 1797 देयर वॉज एन ऑक्शन इन वर्धमान, प्रेजेंट डे वर्धमान। इट वॉज ए बिग पब्लिक इवेंट, अ नंबर ऑफ महल स्टेट्स हेल्ड बाई द राजा ऑफ वर्धमान वर बींग सोल्ड। द परमानेंट सेटलमेंट्स हैड कम इन टू ऑपरेशन इन 1793। द ईस्ट इंडिया कंपनी हैड फिक्स्ड द रेवेन्यू दैट ईच जमींदार हैड टू पे द स्टेट्स ऑफ दोज हु फेल्ड टू पे वट ऑक्शन टू रिकवर द रेवेन्यू। सिंस द राजा हैड एकमुलेटेड द ह्यूज एरियर्स इज स्टेट हैड बीन पुट अप फॉर ऑक्शन। माय डियर, पॉइंट ध्यान से अगर आप देखें इस पूरे पॉइंट्स को, इस पैराग्राफ को, तो आप बहुत कुछ समझ जाएंगे। कहता है इन 1797 देयर वॉज एन ऑक्शन इन वर्धमान। 1797 में वर्धमान में, जो वर्तमान समय का वर्धमान है, वहां पे एक नीलामी हुई। इट वॉज ए बिग पब्लिक इवेंट, एक बड़ी घटना थी। अ नंबर ऑफ महल हेल्ड बाय द राजा ऑफ वर्धमान, कहता है एक बड़ी संख्या में वर्धमान में महल थे, जो महल के राजा के, जो वर्धमान के राजा के अंडर में रहते थे। द परमानेंट सेटलमेंट्स हैड कम इन टू ऑपरेशन इन 1793। द परमानेंट सेटलमेंट्स हैड कम इन टू ऑपरेशन इन 1793। एज आई इन्फॉर्म यू दैट परमानेंट सेटलमेंट वॉज स्टार्टेड बाई लॉर्ड कॉर्नवालिस इन 1793। दैट लाइन इज हियर, द परमानेंट सेटलमेंट्स हैड कम इन टू ऑपरेशन इन 1793। यार आई वॉन्ट टू टेल यू द परमानेंट सेटलमेंट इट मीन्स द जमींदारी सिस्टम। परमानेंट सेटलमेंट इट मीन्स इस्तमरारी सिस्टम। परमानेंट सेटलमेंट जब को ही जमींदारी व्यवस्था भी कहते हैं, परमानेंट सेटलमेंट्स को ही हम इस्तमरारी व्यवस्था भी कहते हैं। कहीं कहीं से किताबों में ठेकेदारी भी कहा गया है, कॉन्ट्रेक्चुअल भी रखा गया है। ये व्यवस्था 1793 में पहली बार इंट्रोड्यूस की गई, दैट वाज कम इन टू ऑपरेशन इन 1793। द ईस्ट इंडिया कंपनी हैड फिक्स्ड द रेवेन्यू दैट ईच जमींदार हैड टू पे द स्टेट ऑफ दोज हु फेल्ड टू पे वर टू बी ऑक्शन टू रिकवर द रेवेन्यू सिंस द राजा हैड एक्युमुलेटेड द ह्यूज एरियर्स हिज स्टेट हैड बीन पुट अप फॉर ऑक्शन। न्यूमरस परचेजर्स कम टू द ऑक्शन एंड द स्टेट वर सोल्ड द हाइएस्ट द बीडर, बट द कलेक्टर सून डिस्कवर्ड अ स्ट्रेंज ट्विस्ट टू द टेल। मेनी ऑफ द परचेजर्स टर्न आउट टू बी सर्वेंट एंड एजेंट ऑफ द राजाज हु हैड बॉट द लैंड ऑन बिहाफ ऑफ द राज देयर मास्टर। ओवर 95% ऑफ द सेल एट द ऑक्शन वॉज फिक्टिशियस। द राजाज स्टेट हैड बीन पब्लिकली सोल्ड बट रिमाइंडेड इन कंट्रोल बाई द जमींदार्स, रिमाइंडेड इन कंट्रोल ऑफ हिज जमींदार्स। वाई हैड राजाज फेल टू पे द रेवेन्यू, हु आर द परचेजर एट द ऑक्शन, व्हाट डज द स्टोरी टेल्स अस अबाउट दैट द हैपनिंग इन द रूरल एरियाज ऑफ द ईस्टर्न इंडिया एट द टाइम। माई डियर, If you will search this answer, then you can easily understand that what author want to tell you. कहता है ऑक्शन में एक जमींदारी हुई, जमींदारी नीलाम की गई, जमींदारी नीलाम तो की गई, लेकिन जब अंग्रेजों ने इसका जांच किया तो पाया कि इस तरह की जितनी भी जमींदारियां बंगाल में नीलाम की जा रही हैं वे सभी काल्पनिक हैं, वे सभी फिक्टिशियस हैं। वे जमींदारियां देखने में पब्लिकली वो जमींदारियां नीलाम तो हो रही हैं, लेकिन उन जमींदारियों को खरीदने वाले लोग या तो जमींदार के एजेंट हैं या जमींदार के नौकर हैं या जमींदार के अपने ही लोग हैं।
इनडायरेक्टली वो जमींदारी उसी जमींदार के पास आ जा रही है पुनः वापस ऑक्शन होने के बाद। इस तरह के कई सारे केसेस, न्यूमरस परचेजर्स केम टू ऑक्शन इन द स्टेट वर सोल्ड देयर हाईएस्ट बिडर, बट द कलेक्टर सून डिस्कवर्ड द स्ट्रेंज ट्विस्ट ऑफ द टेल। जब मजिस्ट्रेट ने इसकी जांच कराई, कलेक्टर ने इसकी जांच कराई, तो पाया कि इसमें तो बड़ा ही गोलमाल है। 95% ऑफ द सेल एट द ऑक्शन वाज फिक्टिशियस, 95% ऐसे केसेस है। दैट इज द वेरी स्ट्रेंज मैटर, ऐसा क्यों हो रहा था? राजा जमींदारी क्यों नहीं दे पा रहे थे? कौन लोग थे जो ये ऐसा कर रहे थे? What does the story tells us about that the happening in the rural area? और ये कहानी क्या बताना चाहती है रूरल एरिया के बारे में? इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही। गुड बाय एंड टेक केयर।